लिया है, सूजी का बैटर है, सूजी, दही और प्याज, हरी मिर्च, धनिया के पत्ते लिए हैं। यहाँ पे पैन हो रखा है गरम। अभी इसको मैं थोड़ा सा सेट कर लूँगी, फिर इसके हम बना देंगे डोसे। गाइस यहाँ पे हमने किया है बैटर को रेडी, सो अभी बनाते हैं इसके हम डोसे। चलो गाइस देखते हैं कैसे बन रहे हैं इसके डोसे। ऐसे पक जाएगा तो ये देख सकते हैं साइडों से उड़ जाएगा। तो ये बन चुका है, अब इसको हम करेंगे पलटी। तो क्या आपको ये मेरी डोसे की वीडियो अच्छी लग रही है? यहाँ पे हमारा पक रहा है डोसा, इसको मैंने पलटी कर दिया है। सो चलो गाइस अभी देखते हैं कैसा बन रहा है ये। आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और दोस्तों।